हेलो दोस्तों, टेक विद इस्माइल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या आपके फ़ोन में जो है साउंड बिल्कुल बहुत कम आ रहा है या फिर ना के बराबर आ रहा है और आप बहुत परेशान हैं कि आपका जो फ़ोन में क्या हो गया है, या फिर दोस्तों आप जो है यहाँ पे आपका जो कोई भी फ़ोन कर रहा है तो आपको कॉल नहीं सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना जो साउंड का जो प्रॉब्लम आ रहा है उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे। उसका पूरा कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर करिएगा, और हमें चैनल पे आए पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद से दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके से साउंड एंड वाइब्रेशन का एक एप्लीकेशन मिलेगा या सेटिंग मिलेगा। आपको इस पर टैप कर देना है। अब दोस्तों इस पर जब से टैप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि रिंगटोन अगर इस तरीके से रहेगा, अगर कम बेसी है तो इस तरीके से, अगर कम रहता है तो आप यहाँ पे इसको बढ़ा देंगे रिंगटोन को। मीडिया का जो साउंड है आप इसको बढ़ा देंगे, इस तरीके से फुल कर देंगे। अब दोस्तों इसके बाद से आपको क्या करना है कि यहाँ पे देख लेना है कि आपका यहाँ पे DND यानी डू नॉट डिस्टर्ब का अगर आपका सेटिंग ऑन है तो इसके वजह से आपको इसको इस पर क्लिक करेंगे। इसको जब क्लिक करेंगे तो अब इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब वाले आइकन पे जो इस तरीके से अगर ऑन रहेगा इसका सेटिंग, तो आपको इसको बंद कर देना है। क्योंकि अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, अगर इसका सेटिंग ऑन रहेगा तो आपके पास जो भी कोई कॉल करेगा या फिर कोई मैसेज आता है, नोटिफिकेशन आता है, कुछ भी आपको सुनाई नहीं देगा, ना आपको जो है दिखेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे इस सेटिंग को आपको बंद कर देना है। जैसे बंद करेंगे तो यहाँ पे DND इज़ ऑफ इस तरीके से लिखेगा और आपका DND बंद हो जाएगा। तो अब इसके बाद से दोस्तों क्या करना है, यहाँ से बैक कर देना है। और बैक करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे दोस्तों ये जो सेटिंग है, वाइब्रेट फॉर कॉल्स, वाइब्रेट इन साइलेंट मोड, ये सारी सेटिंग ऑन कर लीजिएगा, ताकि अगर कोई कॉल करता भी है तो आपका जो है इसको मोबाइल वाइब्रेट करेगा, आपको जो है यहाँ पे वाइब्रेशन दिखाई देगा, आपको वाइब्रेशन होगा। तो इसके बाद से दोस्तों आपको क्या करना है, साउंड इफेक्ट में अगर आप आएंगे तो साउंड इफेक्ट में आपका ये जो साउंड इफेक्ट ये आपके हेडफोन के लिए है। आपको यहाँ पे इसको कुछ नहीं करना है। यहाँ सारी सेटिंग्स आपके यहाँ पे MI साउंड पे जो देखेंगे, ग्राफिक इक्वलाइजर है, तो जो कि ये आपका हेडफोन जब लगाएंगे तब इसके लिए है। इसको आप कुछ नहीं करेंगे, इसको बैक कर देंगे। और उसके बाद से दोस्तों आप नीचे देखेंगे एक एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। आप एडिशनल सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे। एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपके सामने यहाँ पे देखेंगे कंट्रोल नोटिफिकेशन साउंड। तो अगर आपका फ़ोन पे जो कोई भी मैसेज कर रहा है, व्हाट्सअप पे मैसेज कर रहा है, चाहे कुछ भी कर रहा है, तो आपका जो नोटिफिकेशन का जो साउंड है नहीं आ रहा है, तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि बस आपको यहाँ पे इसको सेटिंग को ऑन कर देना है। इसको जैसे ही ऑन कर लेते हैं, अब इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ से रिसेटिंग जो मल्टीपल ऑडियो सोर्सेज, ये सारी सेटिंग आपको ऑन कर लेना है। ये सारी सेटिंग जैसे ऑन कर लेते हैं, अब इसके बाद से दोस्तों आपके मोबाइल पर कोई भी नोटिफिकेशन आता है, चाहे मैसेज आता है, तो आपका उसका जो साउंड है उसको आपका साउंड सुनाई देगा। तो अब इसके बाद से दोस्तों ये सारी सेटिंग है, ये सारी सेटिंग आपको यहाँ पे सारी सेटिंग ऑन कर सकते हैं। अगर टैप साउंड को अगर ऑन करना चाहते हैं तो इसको भी ऑन कर सकते हैं। जब आप टाइपिंग करेंगे तो आपको साउंड सुनाई देगा। अब इसके बाद से दोस्तों ये सेटिंग हो चुका है। अब इसके बाद से दोस्तों आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद से दोस्तों क्या करना है कि एक बार और बैक कर देंगे। बैक करने के बाद से आपके सामने यहाँ पे पूरे सेटिंग जो आपके मोबाइल में रहता है वो देखने को मिलेगा। अब इसके बाद से दोस्तों नीचे देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का। तो एक्सेसिबिलिटी आप यहाँ पे खोजेंगे, मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो आप यहाँ पे सर्च कर भी कर सकते हैं एक्सेसिबिलिटी, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे दोस्तों देखेंगे एडिशनल सेटिंग में आप जब आएंगे तो यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से नहीं मिलता तो आप डायरेक्ट यहाँ से दोस्तों यहाँ पे आप डायरेक्ट यहाँ पे सर्च कर सकते हैं एक्सेसिबिलिटी। तो यहाँ पे आप एडिशनल सेटिंग में एक्सेसिबिलिटी को आप ओपन कर लीजिएगा। अब दोस्तों जैसे ओपन कर लेते हैं, अब इसके बाद से दोस्तों आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलेगा, सारे ऑप्शन। तो आपको यहाँ पे हेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। हेयरिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे मोनो ऑडियो जो देखेंगे कि आपको यहाँ पे बंद है, तो आपको इसको ऑन कर देना है। इसको दोस्तों जैसे ऑन कर देंगे तो अब इसके बाद से दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी अगर साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा तो वो ऑटोमेटिक यहाँ से फिक्स हो जाएगा। आपका जो कोई भी दिक्कत यहाँ से नहीं होने वाला है, और इसको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। इसको जैसे है इसको ऐसे रहने देना है। आपको यहाँ पे कुछ भी आपको यहाँ से एक्शन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से बस आपको यहाँ पे मोनो ऑडियो को जो ऑन कर लेना है। तो बस दोस्तों अब इतने सारे सेटिंग करने के बाद से अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक कर देना है। यहाँ से आपको अपने सारे एप्लीकेशन क्लोज कर देना है। और उसके बाद से दोस्तों आप यहाँ से मोबाइल की जो है यहाँ पे इस तरीके से मोबाइल को जो है रिबूट कर लेंगे। यहाँ से इस तरीके से मोबाइल रिबूट कर लेंगे। जैसे रिबूट कर लेते हैं उसके बाद से दोस्तों अब आप देखेंगे कि आपके मोबाइल में जो है यहाँ पे फुल वॉल्यूम आपको मिलेगा, आपको फुल साउंड के साथ आपको आवाज़ देखने को मिलेगा।
तो इस तरीके से दोस्तों आप मेरे बताए गए स्टेप को अगर फॉलो कर लेते हैं तो आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो बस दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।